आपको पता है ये सारे नन्हे बर्ड्स मरने वाले हैं, वो भी सिर्फ इन गवारों की वजह से। कुछ लोग बोलते हैं कि इन नन्हे पैरोट्स को रिलीज कर दिया जाए क्योंकि ये आज़ाद परिंदे हैं। मेरे भाइयों, ये आज़ाद परिंदा नहीं है। अगर आप इन परिंदों को रिलीज कर देते हैं तो ये परिंदे 2 से 3 दिन में भूख की वजह से मर जाएंगे, या तो हमारे आज़ाद परिंदों जो हैं चील कौवे इनको अपना खाना बना लेंगे। अगर आपको कोई बेवकूफ़ इंसान ये बातें समझा रहा है तो प्लीज़ उनकी बातों में ना आए, और जो ये हरकतें करता हुआ नजर आ रहा है आप उनको भी रोकें। और हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।